हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। तो बताइए आप लोग कैसे हैं। मेरे ख्याल से स्वस्थ मस्त फिट होंगे। स्वस्थ मस्त फिट रहिए। अपनों का अपने अपने कामों में व्यस्त रहिए। जय माता जी। देखिए, आज कार्तिक पूर्णिमा है। कार्तिक पूर्णिमा में मैं 4 बजे भोरे उठी, नहा धोवा के पूजा पाठ हो गया। मंदिर उंदिर में, घर में भी पूजा हो गया। देख सकते हैं आप लोग कि घर में लक्ष्मी माँ का पूजा करते हैं। इधर देखिए, विष्णु भगवान की पूजा करते हैं। तो मेरा पूजा हो गया है। आप लोग बताइए कि आप लोग नहाए कि नहीं। नहीं नहाए हैं तो जाके गंगा जी नहा लीजिए। आज गंगा जी में जाके दिया भी जलता है, दिया भी जलाया जाता है। जय माता जी बोलिए। देखिए, माता रानी का दर्शन करिए। हर हर महादेव। तो बाय, अगले वीडियो में मिलती हूँ।